हम पहुंच गए हैं स्वात। तकरीबन 2 घंटे 20 मिनट सफ़र करने के बाद और 200 किलोमीटर ब्राह्मण इंटरचेंज के सफ़र के बाद हम पहुंच गए हैं स्वात। और यहाँ तक हम कैसे आए, कौन से रास्ते से आए, अब किन रास्तों से कालाम आ सकते हैं, यह सब जानने के लिए आप हमारी वीडियो को आखिर तक देखें। रोड यहाँ पे जाम है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा रश बना हुआ है। अल्लाह अकबर, ये देखे, खौफ लगता है इंसान को बिल्कुल। नहीं हम थोड़े से ही ले सके क्योंकि बहुत ठंडा पानी है, सारा गीला हो गया हूँ, सर्दी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जब भी ट्रिप पे जाए तो सारा सामान रात को पैक कर लेना चाहिए। इसीलिए आप देख रहे हैं कि हम अपने साथ डीजल, पानी और खाने पीने के तमाम अशिया जो हम कुकिंग में इस्तेमाल करेंगे सारा पैक कर चुके हैं गाड़ी में। जी तो हमने प्लान बनाया था कि हम सुबह सवेरे 6 बजे निकलेंगे, लेकिन कुछ तैयारी की वजह से हम 8 बजे यहाँ निकल गए। जी तो रात को हमने सारी तैयारी कर ली थी। ये है हमारा डीजल, क्योंकि रास्ते में इमरजेंसी में काम आ सकता है। हमें ज़रूरत ना है तो कम से कम रास्ते में कोई भाई बहन होगा जिसके पास गाड़ी होगी तो डीजल नहीं होगा तो उसको ज़रूरत आएगी। ये हमारा कुकर है, ये हमारा बर्तन सारे, ये पानी शारी ज़रूरत के लिए, हाथ शाथ धोने के लिए और इस्तेमाल के लिए भी, और ये सिलेंडर। और जीप का छत हमें कब ज़रूरत आएगी, जिस पे हमने कारपेट बांध लिया। नहीं है, क्या टाइम हो रहा है, उठो ना, अभी तक तुम नींद में हो। तो भाई ये घर वाले मेरे 1 महीने गुजारने जा रहे हैं क्या? अच्छा तो गाइस तकरीबन 200 किलोमीटर और 2 घंटे सफ़र करने के बाद हम चढ़े थे ब्राह्मण इंटरचेंज पे। और ये अभी आप देख सकते हैं हम पहुंच गए हैं स्वात मोटरवे के टनल्स पे। ठीक है, ये टनल है। अभी हम रखेंगे अपना सफ़र जारी आगे की तरफ। ये तो गाइस तकरीबन आधा घंटा और सफ़र करने के बाद हम पहुंच गए हैं स्वात। और ये हम अभी थोड़ा सा रिफ़्रेश होने के लिए गन्ने का जूस पियेंगे। तो घूमना फिरना टेम्परेरी है लेकिन नमाज परमानेंट। तो गाइस जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने घर से सामान लाए थे खाने पीने का, लेकिन वक्त कम होने की वजह से हमने होटल में तरजीह दी। हम यहाँ पे खाना खाएंगे, फिर आगे जाएंगे। यहाँ पे होटल देख सकते हैं, नज़ारा चेक करें। तो हम पहुंच गए हैं मदेन बाज़ार। यहाँ से कालाम तकरीबन 1.5 घंटा आगे है और हम स्वात से तकरीबन घंटा या 1.5 घंटे का हम फासला तय करके आए हैं। ठीक है, तो सड़कें सही है अभी तक, तो सैलाब की वजह से कोई सड़क मुझे ख़राब नहीं मिली। यहाँ पे हम सिर्फ रिफ्रेशमेंट के लिए आए हैं, थोड़ा सा
आराम मिले, चाय पीते, फिर चलते आगे कालाम की तरफ। गैस तो चाय शाय हमने पी ली है, ये होटल है, हम देख सकते हैं। अभी हम जाएंगे कालाम की तरफ। ओ नज़र आ रहे कालाम के पहाड़। रोड यहाँ पे जैम है बिल्कुल, बहुत ज़्यादा रश बना हुआ है। ये है मदेन बाज़ार। मदेन बाज़ार से थोड़ा आगे हम हैं, रोड बिल्कुल जैम है। कालाम से तकरीबन 1 घंटे भाई, तो कालाम से तकरीबन 1 घंटे हम पीछे। और ये आप देखें 2022 की तबाहकारियाँ, अल्लाह अकबर। ये देखे, खौफ लगता है इंसान को बिल्कुल। ये जब हम आए थे तकरीबन 2 साल पहले, तो ये पूरा रोड था यहाँ पे, और बहुत ज़बरदस्त रोड था, जैसे कि मोटरवे। अभी बिल्कुल हालत ख़राब है इसकी। सोचा कि थोड़ा सा पानी पी ले, लेकिन पानी कौन सा, ये वाला। हाय हाय माशाल्लाह माशाल्लाह। देखो हम थोड़े से ही ले सके, क्योंकि बहुत ठंडा पानी है, सारा गीला हो गया हूँ, सर्दी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। तो ये हमारा होटल जहाँ पे हम यहाँ स्टे करेंगे। आओ। जी, तो हम अब दिखाएंगे आपको अपना रूम। लोग बहुत कम आए हैं, उसकी 2-3 वजूहत है। पहली वजह तो ये है कि बच्चों के पेपर और है आजकल। दूसरी वजह जो ईद से 2-3 दिन पहले सैलाब आया था छोटा सा। और तीसरी वजह जो है महंगाई, पेट्रोल महंगा, इंतहाई महंगा। और चौथी वजह भी क्योंकि रास्ते में बहुत ख़राब है 2022 के सैलाब के बाद। यह है हमारा रूम। लाइट्स ऑन करते हैं।
ये देखिए रेट मैं आपको बता दूँ देते है तकरीबन 4,000 रुपये का ये फाइनल हो गया है। ये तो मैं ऑर्डर मुझसे को मान मेरी वहाँ खला की पूरी हाँ घंटे खर्चे वगैरह होना के सही है सही है। ये क्लोजेट, ये वॉशरूम, सबसे मुश्किल काम तो यही है सामान लेके जाना। ये भी सामान लेके जा रहा है। जी तो बहुत तवील सफ़र करने के बाद हम आखिरकार पहुंच गए कालाम। तकरीबन 330 किलोमीटर वाकई से इस्लामाबाद से है तकरीबन 370 किलोमीटर और ड्राइव तकरीबन हमने किया है 9 बजे हम निकले थे सुबह, अभी हम पहुंच गए हैं 5 बजे आराम से, क्योंकि हमने 3-4 जगह स्टॉप किए हैं रास्ते में। खाना भी दो जगह का है, 2 जगह चाय भी है और मतलब कि आराम से हम आए, स्पीड से नहीं है। तो तकरीबन से 7 घंटे में हम पहुंच गए कालाम। अभी हम स्टे कर रहे हैं होटल में रात के लिए। हमने गाड़ी नीचे पार्क कर ली है और आपने कमरा देख लिया है जिसका रेंट दे रहे हैं तकरीबन 4,000। तो ये आप व्यू देख लें हमारे होटल के बाहर का। तो खाने पीने का सामान तो हम अपने साथ रहे थे घर से। रास्ते में टाइम ना मिल सका जिसकी वजह से हमने दोपहर का खाना होटल में खा लिया। अभी हम रात का खाना खुद पकाएंगे और रात को हम स्टे करेंगे होटल में। फिर हम सुबह निकलेंगे यहाँ से, सुबह सवेरे नमाज़ पढ़ के इंशाल्लाह अतरोड़ की तरफ। आपको फिर दिखाएंगे अतरोड़ और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।